तो चलिए देखते हैं ये इंटरेस्टिंग क्वेश्चन। एक्सप्लेन हाउ साउंड इज प्रोड्यूस्ड बाय योर स्कूल बेल। बेसिकली सवाल ये पूछ रहा है कि जो स्कूल बेल की आवाज हम रोज सुनते हैं वो आखिर बनती कैसे है। मतलब बेल से लेके हमारे कानों तक इस साउंड का पूरा प्रोसेस, इसकी पूरी जर्नी क्या है। हम इस पूरे प्रोसेस को स्टेप बाय स्टेप समझेंगे। देखिए, किसी भी साउंड के प्रोडक्शन के पीछे जो सबसे इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, जो इसका मेन हीरो है, वो है वाइब्रेशन। अब वाइब्रेशन का सीधा सा मतलब है किसी भी ऑब्जेक्ट का अपनी जगह पर आगे पीछे यानी टू एंड फ्रो बहुत तेजी से मोशन करना। यही रैपिड मोशन हर साउंड का स्टार्टिंग पॉइंट है, यही इसका रूट कॉज है। बिना इसके साउंड का प्रोडक्शन हो ही नहीं सकता। तो हमारी स्कूल बेल की कहानी शुरू होती है एक सिंपल से एक्शन से, एक एक्सटर्नल फोर्स से। जब कोई हैमर बेल को जोर से स्ट्राइक करता है तो उस हैमर की जो काइनेटिक एनर्जी है वो बेल में ट्रांसफर हो जाती है। ये सबसे पहला और सबसे ज़रूरी स्टेप है, जहां से एनर्जी का ट्रांसफर होता है और साउंड प्रोडक्शन का प्रोसेस शुरू हो जाता है। और इस एनर्जी ट्रांसफर का इमीडिएट रिजल्ट क्या होता है? बेल का स्टेट चेंज हो जाता है और वो बहुत तेजी से वाइब्रेट करने लगती है। बेल का पूरा मेटल स्ट्रक्चर आप इमेजिन कीजिए एकदम फास्ट बैक एंड फोर्थ मोशन में आ जाता है। ये बिल्कुल वही वाइब्रेशन है जिसके बारे में हमने अभी बात की थी। एनर्जी ने बेल को लिटरली हिला के रख दिया है। अच्छा, अब यहाँ से असली खेल शुरू होता है। ये जो वाइब्रेट करती हुई बेल है, ये अपने आसपास के एयर पार्टिकल्स में एक डिस्टर्बेंस क्रिएट करती है। देखो, जैसे ही बेल की सरफेस आगे मूव करती है, वो सामने वाले एयर पार्टिकल्स को धक्का देती है, उन्हें पुश करती है। और जब बेल पीछे की तरफ जाती है तो वही पार्टिकल्स को वापस अपनी तरफ पुल करती है। इससे एक चेन रिएक्शन शुरू हो जाता है। इस लगातार पुश पुल का इफेक्ट ये होता है कि एयर में प्रेशर के दो अलग अलग रीजन्स बनने लगते हैं। जहां पर पार्टिकल्स को पुश करके एक साथ इकट्ठा कर दिया गया है, वहां एक हाई प्रेशर एरिया बन जाता है, जिसे हम साइंस में कंप्रेशंस कहते हैं। और जहां से पार्टिकल्स दूर खींचे हैं, वहां एक लो प्रेशर एरिया क्रिएट होता है, जिसे हम रेरेफैक्शंस कहते हैं। यही कंप्रेशंस और रेरेफैक्शंस की जो सीरीज आगे बढ़ती जाती है, इसी डिस्टर्बेंस को हम एक साउंड वेव कहते हैं। ये एक लॉन्जिट्यूडनल वेव है। और एक बहुत इंपॉर्टेंट बात जो स्टूडेंट्स अक्सर गलती कर देते हैं, इस प्रोसेस में एयर पार्टिकल्स खुद चलकर हमारे कान तक नहीं आते। नहीं, सिर्फ एनर्जी है जो एक पार्टिकल से दूसरे पार्टिकल में ट्रांसफर होती है। जैसे डोमिनोज गिरते हैं ना, बिल्कुल वैसे एयर यहाँ पर सिर्फ एक मीडियम का काम कर रहा है। अब ये साउंड वेव बेल से निकलकर हर डायरेक्शन में आगे बढ़ती है, तब तक जब तक वो अपने डेस्टिनेशन यानी हमारे कानों तक न पहुंच जाए। जब ये एनर्जी की वेव ट्रैवल करते करते हमारे कान तक पहुंचती है, तब हमारा ब्रेन इस सेंसेशन को साउंड की तरह समझता है और बस इस तरह हमें स्कूल बेल की आवाज सुनाई देती है। तो इस पूरे प्रोसेस को अगर हम एग्जाम में एक परफेक्ट आंसर की तरह लिखें तो कहानी कुछ ऐसी बनेगी। सबसे पहले एक फोर्स ने बेल को स्ट्राइक किया और एनर्जी ट्रांसफर हुई। इस एनर्जी की वजह से बेल में रैपिड वाइब्रेशन हुआ। फिर इस वाइब्रेटिंग सरफेस ने अपने आसपास के मीडियम यानी एयर पार्टिकल्स को डिस्टर्ब करके कॉम्प्रेशंस और रेरेफैक्शंस क्रिएट किए। यही डिस्टर्बेंस एक साउंड वेव बनकर आगे ट्रैवल हुई और आखिर में जब ये वेव हमारे ईयर्स तक पहुंची, तब हमने उसे साउंड की तरह परसीव किया। एग्जाम में इन की वर्ड्स को मेंशन करना फुल मार्क्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। वी होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा और क्वेश्चन से रिलेटेड कॉन्सेप्ट्स क्रिस्टल क्लियर हो गए होंगे। विल सी यू नेक्स्ट वीडियो। टिल देन, टाटा, बाय बाय।